हेलो दोस्तों, वेलकम यू ऑल टू एवरीथिंग एट वन। आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बांग्लादेश एयरफोर्स से जुड़ा हुआ एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। तो क्या है ये पूरा मामला, सब कुछ जानेंगे आज के वीडियो में। तो चलिए बिना किसी देर करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि हम हमारे सेकंड चैनल अद्भुत अजाना में एक नया वीडियो अपलोड कर चुके हैं और उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप सभी उस लिंक में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश एयरफोर्स के मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट स्क्वाड्रन को लेकर आता हुआ एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में, जिसके तहत ये बताया जा रहा है बांग्लादेश एयरफोर्स में सारे C-130J मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट ऑपरेशनल हो चुके हैं। दोस्तों, बांग्लादेश एयरफोर्स ब्रिटेन से लॉकहीड मार्टिन का बनाया हुआ एडवांस्ड मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट C-130J हरक्यूलिस खरीदने के लिए ऑर्डर दिया था और बांग्लादेश एयरफोर्स की तरफ से ऐसा 5 एयरक्राफ्ट ब्रिटेन को ऑर्डर दिया गया था और इन 5 एयरक्राफ्ट में से सबसे पहला एयरक्राफ्ट बांग्लादेश एयरफोर्स को मिला था 2019 के अगस्त में। और ब्रिटेन की तरफ से ये कहा गया था कि बांग्लादेश एयरफोर्स को ये सारे 5 एयरक्राफ्ट 2020 के मार्च के पहले ही सप्लाई कर दिया जाएगा। और इन 5 एयरक्राफ्ट में से सबसे आखिरी एयरक्राफ्ट बांग्लादेश एयरफोर्स को सप्लाई कर दिया गया था 2020 के फरवरी में। यानी कि फरवरी में सारे 5 C-130J हरक्यूलिस मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट बांग्लादेश एयरफोर्स को मिल चुका था। लेकिन जो आखिरी एयरक्राफ्ट फरवरी में मिला था वो फाइनली अब जाके ऑपरेशनल हो चुका है। दोस्तों, जब भी कोई नया एयरक्राफ्ट कोई भी एयरफोर्स में इंडक्ट किया जाता है तो उसको कुछ क्वालिटी टेस्ट से गुजरना पड़ता है और ये प्रोसेस सारे एयरक्राफ्ट के ऊपर अप्लाई किया जाता है, चाहे वो फाइटर जेट हो या फिर मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट हो। और ये क्वालिटी टेस्ट प्रोसेस हेलीकॉप्टर्स के लिए भी अप्लाई किया जाता है। अगर आपके एयरफोर्स के जितने भी रिक्वायरमेंट्स है, यानी कि जितने रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से आप इस एयरक्राफ्ट को ऑर्डर दिए थे मैन्युफैक्चरिंग कंट्री को, वो सारे क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट ये एयरक्राफ्ट फुलफिल कर रहा है या नहीं, वही इस क्वालिटेटिव टेस्ट पे टेस्ट किया जाता है। इस प्रोसेस को क्वालिटी चेक प्रोसेस भी कहा जा सकता है। और नॉर्मली जो मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट होते हैं उनके लिए ये समय 1.5 से 2 महीने लगता है ये प्रोसेस पूरा करने में। अगर वो एयरक्राफ्ट इन सारे टेस्ट में सक्सेसफुली पास करता है तभी एयरफोर्स में उस नया एयरक्राफ्ट को इंडक्ट किया जाता है। और इसीलिए फरवरी में सप्लाई करने के बाद भी तकरीबन 2 महीने तक ये प्रोसेस चल रहा था और अब जाके फाइनली जितने 5 C-130J हरक्यूलिस मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट बांग्लादेश एयरफोर्स ने ऑर्डर किया था वो सारे के सारे बांग्लादेश एयरफोर्स में ऑपरेशनल हो चुका है। और कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बांग्लादेश एयरफोर्स के द्वारा जितने भी C-130B मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को पहले यूज किया जाता था उन सभी को अब रिप्लेस कर दिया जाएगा इन C-130J एयरक्राफ्ट से। बांग्लादेश एयरफोर्स में जितने भी C-130B एयरक्राफ्ट को ऑपरेट किया जाता था वो अब थोड़ा सा पुराना हो चुका है, क्योंकि इन एयरक्राफ्ट को 2001 से ऑपरेट किया जा रहा था और ये बिल्कुल सही समय है इन एयरक्राफ्ट को रिटायर करने के लिए। और फ्यूचर में जाके बांग्लादेश एयरफोर्स की तरफ से C-130J के साथ साथ अपने मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के स्क्वाड्रन को और भी मॉडर्नाइज करने के लिए कुछ और भी स्ट्रेटेजिक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट खरीदा जा सकता है, जैसे कि C-17 ग्लोबमास्टर 3 या फिर A400M। तो अगर ओवरऑल देखा जाए ये एक बहुत ही अच्छा न्यूज था बांग्लादेश के सारे डिफेंस एंथुसियास्ट के लिए। तो यही था आज का ये पूरा वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इस पूरे मामले में आपका क्या कहना है वो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और ये वीडियो आपको कैसा लगा वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, क्योंकि आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।